अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू लेक्चर 8 ऑफ नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। सो टुडे वी विल बी कंटिन्यूइंग आवर डिस्कशन ऑन एनग्राम लैंग्वेज मॉडलिंग। इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैड इंट्रोड्यूस्ड द आइडिया ऑफ एनग्राम्स एंड वी आल्सो टॉक्ड अबाउट यूनिग्राम्स, बाईग्राम्स एंड इन जनरल एनग्राम्स। We also talked about how to estimate those probabilities from a corpus, and specifically we talked about the maximum likelihood approach for estimating the probabilities. So today we will continue from there. The rest of the lectures for n-gram would be on estimation, because that is the main issue when it comes to estimating probabilities for natural language. All right, so are there any questions from the previous lecture or any other comments that we can take right now, and then I can start the discussion? Just hold on. सर, इंट्रिंसिक वैल्यूएशन में हम जो परप्लेक्सिटी में ये कर रहे हैं, ये ड्यूरिंग ये वैलिडेशन में हो रही है या कैसे, लाइक हाउ आर वी डिफरेंशिएटेड दिस फ्रॉम एक्सट्रिंसिक वैल्यूएशन? परप्लेक्सिटी जो है ना, वो टेस्ट सेट पे वैल्यूएट हो रही है। एक्सट्रिंसिक में हम भी टेस्ट सेट पे नहीं कर रहे थे? फिर से बोले। एक्सट्रिंसिक में उसमें भी हम टेस्ट सेट पे नहीं कर रहे थे evaluate? जी, उसको भी, उसमें भी टेस्ट सेट में। इंट्रिंसिक में, एक्सट्रिंसिक में जो होता है, वी एक्चुअली इवैल्यूएट द परफॉर्मेंस ऑन द ऑफ द लैंग्वेज मॉडल ऑन सम एप्लीकेशन इन व्हिच लैंग्वेज मॉडल मॉडलिंग इज बीइंग यूज्ड। सो वी आर ट्राइंग टू इवैल्यूएट द परफॉर्मेंस ऑफ लैंग्वेज मॉडलिंग बेस्ड ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ एन एप्लीकेशन इन व्हिच लैंग्वेज मॉडलिंग इज यूज्ड। फॉर एग्जांपल स्पेल चेकिंग, और फॉर एग्जांपल लैंग्वेज जनरेशन, फॉर एग्जांपल so speech recognition, for example. So it is used in those contexts, while in intrinsic evaluation we are using it kind of re-evaluating language generation, or you can say language modeling, on a test set, but we use a measure which is of course the inverse of probability. एक्चुअली ये स्क्रीन शेयर में थोड़ा सा इश्यू आ रहा है। मैं अच्छा, एक्चुअली थोड़ा सा स्क्रीन शेयर पे मेरा वो पढ़ नहीं रहा सही तरीके से। लेट मी जस्ट गिव मी अ सेकंड।
ओके, कैन यू सी माय स्क्रीन नाउ? यस सर. चले गुड, इसमें 2 मिनट ज़्यादा हो गए. ओके, सो वी वर टॉकिंग अबाउट एनग्राम लैंग्वेज मॉडलिंग. बाय द वे, डिड आई आंसर द क्वेश्चन प्रॉपरली? आपका एक क्वेश्चन था किसी का पहले. यस सर. ओके, so so far we had talked about expressing the language as a sequence of words and modeling that as probabilities, and we can model that as unigrams or bigrams or trigrams depending on our requirements, as well as depending upon the amount of data that we have to estimate those probabilities. We also talked about one way of estimating the probabilities, which is the simplest way, which we call the maximum likelihood estimate, which is based on machine learning and statistics. And before I move on with further estimates, I just want to mention one thing which we'll talk about later on as well. So how can, let's say you already have a language model. So how can you use a language model to generate text? So when I say we have a language model, we mean basically we have all those probabilities. If it is a unigram language model, I have the probability of every word. If it is a bigram language model, I have the probability of the word given every other word. Okay? So I have these probabilities. That's what is meant by when I say I have a language model. So let's say we have a unigram language model. So how can you generate new language, or you can generate language using this model? So it's kind of straightforward. So whenever you have, let's say, a unigram language model, you are starting from somewhere. So let's say you are starting a new sentence. Actually, unigram mein wo starting pe nahi aayega. So basically, based on the distribution of the probabilities of words, you basically select the word that is going to occur the highest. So in other words, there is a distribution of, let's say, probability of D would be higher than, for example, probability of, let's say, Lahore. Theek hai na? So each of these would have a probability between 0 and 1. So, and if you have all of these probabilities for all the words, that is what we call as the distribution. Theek hai na? Kuch ki probability zyada hongi, kuch ki kam hongi. So based on this distribution, you basically generate a random number and select the word that should be outputted. Theek hai? So it's not uniform random number generation, it is random number generation based on this distribution. Theek hai? So given this, so just an example, maybe aapne ek dafa random number generate kiya to A select ho gaya. Theek hai? Phir aapne random number generate kiya, let's say D select ho gaya. Phir aapne random number generate kiya to let's say Lahore select ho gaya. Phir aapne random number generate kiya to phir let's say D select ho gaya. Phir aapne kiya to it ho gaya. Phir let's say kiya to university ho gaya, and so on. So this sequence of text that is generated from this language model is called language generation. Theek hai? But here, of course, we are using the very simplest language model, which is unigram, which does not consider the previous text. Theek hai? So now let's say we have a bigram language model. So obviously a bigram language model has probabilities for the word given some preceding word. Theek hai? And of course, we have this complete distribution as well, meaning sari hamare paas probability values hain. So in this case, so let's say you want to start a sentence. So you will basically now be polling some word X given the token S. So is word ki koi distribution hogi, matlab is X ki given starting of a sentence, which is the token S, ki koi distribution hogi. Based on this distribution, I will generate a word. Of course, isme bhi wahi hoga
मे बी डी की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी, ए की ज्यादा होगी, सम अदर वर्ड लाइक प्लेइंग की कम होगी, राइट? सो प्लेइंग इज नॉट नेसेसरली ए कॉमन वर्ड दैट स्टार्ट कम्स एट द स्टार्ट ऑफ अ सेंटेंस. सो गिवन दिस, सो आई विल मे बी जनरेट ए वर्ड एंड लेट्स से डी आ जाता आपके पास. जब आपके पास डी आ गया है, ऑफकोर्स डी कब आया, पहले आपके पास एस था विच यू यूज एज अ स्टार्टिंग, ठीक है? तो अब नेक्स्ट टाइम पर आपने प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स गिवन डी ये देखना है कि व्हाट इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्ड्स एक्स दैट कम आफ्टर डी, बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट बायोग्राम्स, प्रीवियस वर्ड सिर्फ देख रहे हैं. सो बेस्ड ऑन दिस आई विल जनरेट द नेक्स्ट वर्ड. सो गिवन एक्स, लेट्स से डी, डी लेट्स से उसके बाद कुछ आ गया वर्ड नेम आ गया, लेट्स से, ठीक है? ऑफ कोर्स इसकी भी कोई डिस्ट्रीब्यूशन होगी, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कोई और वर्ड आ सकता है, बट डी नेम इज मोर लॉजिकल एंड करेक्ट फॉर फ्रॉम ए लैंग्वेज परस्पेक्टिव. सिमिलरली एज वी मूव फॉरवर्ड, अब नेक्स्ट हम चेक करेंगे एक्स गिवन नेम, इसकी भी कोई डिस्ट्रीब्यूशन होगी. बेस्ड ऑन दिस डिस्ट्रीब्यूशन आई जनरेट द नेक्स्ट वर्ड, द नेम फॉर एग्जाम्पल इज, ठीक है? ऑब्वियसली एरर्स भी हो सकते हैं, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू कि नाउ देर इज अ ग्रेटर चांस दैट द सेंटेंस दैट यू गेट, द फ्रेज दैट यू गेट इज मोर मीनिंगफुल फ्रॉम ए लैंग्वेज परस्पेक्टिव एज कम्पेयर टू ए यूनिग्राम मॉडल, ठीक है? और ये वाली बात लैंग्वेज जनरेशन हम थोड़ा डिटेल में आगे फिर भी देखेंगे, बिकॉज दे आर अदर वेज ऑफ मैक्सिमाइजिंग द क्वालिटी ऑफ द लैंग्वेज दैट इज जनरेटेड गिवन ए लैंग्वेज मॉडल. सो हेयर आई एम जस्ट ट्राइंग टू गिव यू द इनिशियल आइडिया. सो एनी क्वेश्चन हेयर? एक्सक्यूज मी सर, इसमें ये एक्स क्या चीज है जो हम प्रोबेबिलिटी में यूज कर रहे हैं? एक्स इज एनी वर्ड, ठीक है ना? सो एक्स आई एम सेइंग इज एनी वर्ड गिवन लेट्स से नेम. सो दिस वुड बी अ डिस्ट्रीब्यूशन फॉर ऑल पॉसिबल वर्ड्स एक्स दैट कर आफ्टर नेम. फॉर एग्जांपल प्रोबेबिलिटी ऑफ इज गिवन नेम, प्रोबेबिलिटी ऑफ डी गिवन नेम, प्रोबेबिलिटी ऑफ लेट्स से a name given name and so on. To ye jo sari probability estimates and this is a distribution, and of course all of these probabilities the distribution in computer correctly should sum to one. Theek hai na, probability theory ka concept hai. Ab isme se humne jo most ek random number generate karna according to this distribution aur wo word select kar lena. Is this clear? ठीक है, जिसकी डिस्ट्रीब्यूशन हायर होगी वो सिलेक्ट हो जाएगा? नहीं, रैंडम नंबर होगा जनरेट, बट जिसकी डिस्ट्रीब्यूशन हायर होगी उसका चांस ज्यादा होगा सिलेक्शन का. इट्स नॉट मैक्स बट इट इज सिलेक्शन अकॉर्डिंग टू द डिस्ट्रीब्यूशन. सो फॉर एग्जांपल ये जो ऊपर मैंने तीन चार प्रोबेबिलिटीज लिखी है, लेट्स से पहले की प्रोबेबिलिटी 0.002 है, दूसरे की 0.00 लेट्स से 3 है या 1 है, और तीसरे की 0.0005 है. तो इस तरह बेशमार प्रोबेबिलिटीज होंगी, ये डिस्ट्रीब्यूशन है. यू जनरेट ए रैंडम नंबर अकॉर्डिंग टू दिस डिस्ट्रीब्यूशन, ये आपके जो टूल्स हैं वो कर देते हैं आपको जनरेशन इस तरह की. एंड देन यू विल, इट विल टेल यू ओके सेलेक्ट द फर्स्ट वर्ड विच हैज अ प्रोबेबिलिटी ऑफ 0.002, तो वो आप सेलेक्ट कर लेंगे. अच्छा, ऐसे वर्क करेगा कि जो रैंडम नंबर जनरेट होगा उस नंबर के अगेंस्ट जो डिस्ट्रीब्यूशन होगी वो सिलेक्ट हो जाएगी? अच्छा, तो इसको एक्चुअली करने में जो इम्प्लीमेंटेशन में थोड़ा सा यू कैन थिंक ऑफ इन डिफरेंट वेज, बट एज आई सेड मोस्ट आपके जो टूल किट्स हैं उनमें ये आप कर सकते हैं विदाउट मच फस. You need to just tell the distribution and based on that. So let's say जब एक uniform random number होता है हमारे पास, uniform random number का मतलब क्या है कि हर एक event की same probability है, तो उसमें आप फिर एक uniform random number generate करते हैं, ठीक है? तो जो भी random number आता है you select that event, ठीक है? So अब यहाँ जो है obviously कुछ events की probability ज़्यादा है, तो आप समझ लें कि प्रोबेबिलिटी स्पेस में उसकी रीजन बड़ा है, तो रैंडम नंबर का उस रीजन में फॉल करने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, तो वो नंबर चांस उसका ज्यादा हो जाएगा सिलेक्शन का.
ठीक है, थैंक यू ठीक है जी सर। ओके सो आर देयर एनी अदर क्वेश्चन? ओके so in this slide you will notice that some language is generated. Of course the language model has been trained on Shakespeare, and then using that language model we have generated unigrams, we have generated bigrams, and we have generated trigrams. And you will notice that unigram of course have words that occur frequently in Shakespeare, but they do not form a logical sentence, a correct sentence. और कुछ वर्ड जो ज्यादा आ रहे हैं वो आपको बार बार रिपीट होते हुए नजर आएंगे। बाइग्राम्स में यू नोटिस के कुछ मीनिंगफुल बाई वर्ड्स या इवन लॉन्गर सीक्वेंसेस नजर आने शुरू हो गए, बट अगेन कॉन्टेक्स्ट इज स्टिल शेक्सपियर। शेक्सपियर की अपनी राइटिंग है, उसका अपना थीम है, उसके अपनी डोमेन है, वो आपको रिफ्लेक्ट हो रही है। और ट्राइग्राम में आपको थोड़े से ज्यादा बेहतर फ्रेजेज या सीक्वेंसेज नजर आ रहे हैं। ठीक है, so this is the same. Again we are generating text, but now we have trained our language model on the Wall Street Journal, which is a corpus of you can say writings done by the Wall Street Journal. So Wall Street Journal of course is a financial focused newspaper or magazine. So isme aap dekhenge words ki jo choice hai wo different hai. We are generating language again, but now you have more words related to financial terminology. ठीक है, अगेन यूनिग्राम, बाइग्राम, ट्राइग्राम, ट्राइग्राम में थोड़े से कंप्लीट फ्रेजेस आपको नजर आने शुरू हो गए हैं। ठीक है, ओके सो लास्ट टाइम वी एंडेड एट डिस्कसिंग द मैक्सिमम लाइक्लीहुड एस्टिमेट, एंड वी सेड दैट द मैक्सिमम लाइक्लीहुड एस्टिमेट इज नॉट द बेस्ट एस्टिमेट फॉर लैंग्वेज मॉडलिंग. And one of the reasons to one way to understand this is to see the number of zeros that are possible. So this is for the Shakespeare corpus. The Shakespeare corpus has close to 30,000 unique words or types, while the number of tokens are over 800,000. So these number of unique types can have 2^30,000 unique bigrams, possible unique bigrams. बट एक्चुअली बाइग्राम्स कितने यूज किए शेक्सपियर ने, और बेस्ड ऑन ऑफकोर्स करेक्ट लैंग्वेज वॉज अबाउट 300,000. सो 300,000 इज अ वेरी वेरी स्मॉल फ्रैक्शन एज कम्पेयर टू ओवर 800 मिलियन ऑफ पॉसिबल बाइग्राम्स. सो इसका मतलब है कि मिलियंस एंड मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पॉसिबल बाइग्राम्स डू नॉट अकर इन द शेक्सपियर राइटिंग्स. And if we use maximum likelihood estimate, their probabilities would be zero. And whenever you have a zero probability, when you compute the probability of a sentence, remember probabilities are multiplied, the whole sentence ki probability zero ho jayegi. So estimations hamari poor hoti jayenge. Theek hai? And likewise, jab perplexity hum nikalenge, perplexity is 1/1 probability. To jab zero se divide karenge, to you'll get a error, not a number error. You can't divide with a zero. So obviously there's a massive problem of you can say zeros when you try to estimate probabilities using MLE. So n-gram only works well when the test corpus looks like the training corpus. So obviously we saw Shakespeare and Wall Street Journal. Training a model on Wall Street Journal and applying it to Shakespeare would give you poor performance. And
vice versa, training it on Shakespeare and applying it on Wall Street Journal give you poor performance. And in general, in machine learning, we would like to be able to train on some corpus, and that trained model should work well for related corpora. So that is called generalization performance. How does the model generalize to unseen corpus? So we need to train robust models that can generalize. So one of the main issues regarding generalization in this context is the number of large number of zeros, non-occurring bigrams, trigrams, and so on in the text. So this is just a quick example. Let's say you have a training set which has various denied the allegation, denied the stuff. But let's say in the test set, you have denied the offer. If denied the offer, this whole foreground does not occur in the training set, the probability for this would come out to be zero. So is this clear? We have already talked about this. So whenever you get a zero probability for any component in the joint distribution, the entire probability would become zero. And of course, you cannot divide by zero whenever you want to compute the perplexity. So now let's move on to smoothing. Smoothing is so the general idea now is to get better estimates of probabilities. So one approach which comes from statistics as well as you can say machine learning is called smoothing. So in other words, we want to smooth out the estimates of the probability. And of course, this smoothing is based on some prior assumption of the probability distribution. We won't go into those details. Maybe those details are covered in other topics like even statistics or machine learning. But there are some very common techniques which some of you might have known from machine learning. But the idea in smoothing यही होता है कोई prior हम distribution assume करते हैं और उसको लेके हम अपने values को smooth out करते हैं. So the simplest smoothing approach is what is known as the add one smoothing. And this actually assumes that the prior distribution that we assume or take for smoothing is the Laplace distribution. So that's why this is also sometimes called Laplace smoothing. So इसमें क्या होता है? What we do here is we assume के every occurrence of an event. In our case, let's say हम bigram की estimates करना चाह रहे हैं, तो एक bigram एक event है. हम कहते हैं कि वो event एक additional भी आ गया. Add one. And then based on the new values that we get, we estimate the probabilities. So for example, aapke paas ek koi bigram hai, my name. So let's say we have a corpus jisme ye actually aa raha hai, let's say 25 times. But in add one smoothing, we say that, okay, we add one more, 25 plus one. And let's say we have another bigram, let's say name my. अब ये original corpus में zero आ रहा है. अब इसको हमने फिर one कर दिया, एक add कर दिया हमने. So इस तरह we are adding one event, even if, and of course for those events that do not occur, they would occur once as a minimum.
ठीक है. सो इफ यू डू दिस देन योर एस्टिमेट्स फॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ डब्ल्यू आई गिवन डब्ल्यू आई माइनस वन वुड बिकम काउंट ऑफ डब्ल्यू आई माइनस वन डब्ल्यू आई प्लस वन. ठीक है. Divided by count of w i minus 1 plus the vocabulary size. So why the vocabulary size? कितने हमने पहले हमारे पास vocabulary size is total number of distinct types or events in our corpus. ठीक है. Actually total number of types in our corpus. So basically हमने for example जो हमारे पास था probability of w i minus 1 जो था. ठीक है. So for each word that occurs with w i वो हमने एक additional add कर दिया. तो कितने हमने words add किए जितने हमारे पास vocabulary था. ठीक है ना. सो टोटल वर्ड्स हमारे पास जो वोकैबुलरी में हैं वो हमारे पास इस काउंट में ऐड हो जाएंगे. बिकॉज लेट्स से फॉर एग्जांपल ऊपर जैसे मैंने बताया था नेम माय फॉर एग्जांपल ये एग्जिस्ट नहीं करता, ये हमने ऐड कर दिया. ठीक है. तो इस तरह हमने और भी वर्ड्स के इस कॉन्टेक्स्ट में ऐड करते गए. तो कितने यूनिक वर्ड्स थे हमारे पास, वो वी थे. तो इसका मतलब है टोटल हमारा काउंट जो बढ़ा वो वी बढ़ा. ठीक है. सो दिस इज एड वन स्मूथिंग. सो इससे क्या इफेक्ट होगा, एक तो ऑब्वियस इफेक्ट होगा जो जीरो प्रोबेबिलिटी वाले इवेंट्स थे, जो जीरो प्रोबेबिलिटी वाले बाइग्राम थे या ट्राइग्राम थे या यूनिग्राम थे, जो भी हमारा इवेंट का हमारा फोकस है, वो जीरो नहीं आएगा, कोई स्मॉल वैल्यू आ जाएगी. ठीक है. सो ऑफ कोर्स वी आर अवॉइडिंग जीरोस, बट वी विल सी के फॉर लैंग्वेज मॉडलिंग दिस इज आल्सो नॉट वेरी गुड, देयर आर इश्यूज हियर. सो एनी क्वेश्चंस हियर? यस सर. सर स्मूथिंग बाइग्राम के केस में हमें बेनिफिट तो कुछ आ नहीं रहा, मतलब हम हमारे पास अगर प्रोबेबिलिटी जीरो है उसको हम वन कर रहे हैं, तो इसका इफेक्ट इवेंचुअली क्या है, मतलब क्या फर्क क्या पड़ रहा है? एक तो फर्क जैसे मैंने कहा ना जीरो प्रोबेबिलिटी वाली फिर जीरो तो नहीं होंगे ना, वो सारे जीरो प्रोबेबिलिटी वाले एटलीस्ट वन काउंट के साथ आएंगे और वो आ जाएगा. बट एक और फर्क भी पड़ रहा है व्हिच आई एम गोइंग टू डिस्कस नेक्स्ट, एंड दैट issue basically says that this is not good for language modeling. तो सर इसमें क्या हमें extra information मिल रही है? क्या मिली हुई? तो जब हम smoothing apply कर रहे हैं तो क्या इसके अंदर हमें extra information add कर रहे हैं कि या क्या हो रहा है, वो चीज की समझ नहीं आ रही, कोई sense नहीं बनी. इसकी सेंस जो टू अंडरस्टैंड इट फ्रॉम ए मोर थ्योरेटिकल परस्पेक्टिव इज द नोशन ऑफ प्रायर डिस्ट्रीब्यूशन. सो रिमेंबर द मैक्सिमम लाइकलीहुड एस्टिमेट अज्यूम्स दैट इवेंट्स हैव ए बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन. ठीक है ना? यस सर. और बट उस बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन को हम एक प्रायर लगा रहे हैं विच इज ए लाप्लास डिस्ट्रीब्यूशन. ठीक है. जब प्रायर और दोनों का हम कंबाइन करेंगे तो यू विल स्टिल हैव सम प्रोबेबिलिटी फॉर सम इवेंट्स विच बर्नौली वुड से डज नॉट अकर. ठीक है. तो वो प्रोबेबिलिटी क्या होगी या वो एस्टिमेट क्या होगी वो इस फॉर्मूला से हमने निकाला. ऑफ कोर्स ये फॉर्मूला वो थ्योरेटिकली भी आप डिराइव कर सकते हैं यूजिंग, वही मैंने बात बताई कि यू आर कंबाइनिंग द बर्नौली एंड द लाप्लास डिस्ट्रीब्यूशन, बट वी आर नॉट going to do that. ठीक है.
बट ये जो फॉर्मूला जो आ गया है, फॉर्मूला की एक इंट्यूशन जो मैंने भी बताई वो ये है कि हर एक वर्ड का आपने एक एडिशनल वर्ड डाल दिया, हर एक इवेंट का एक एडिशनल इवेंट डाल दिया, तो उसको इस तरीके से भी देखा जा सकता है। ठीक है, ओके। अनदर वे ऑफ लुकिंग एट स्मूदिंग इज, सो you have to actually ensure the probability mass or all the probability should sum to one, theek hai na, jab aapne is tarah ki modifications ki jo aapki original distribution thi wo obviously change hui hai, theek hai na, ab ek change to humko pata hai ki jo zeros wale the unko kuch probabilities de di, but since humne sum phir bhi one hi rakhna hai, iska matlab hai ki So sum of probabilities is one, right? For any context, for example, let's say मैं context define कर रहा हूँ x given name, इस context के लिए सारे possible x's का जो sum है should be one, right? और original कुछ data में हमारे पास words नहीं थे, वो zeros थे, उनको हमने कुछ probabilities दे दी, पर sum तो फिर भी one होना चाहिए। तो इसका क्या मतलब हुआ, flip side का क्या मतलब हुआ कि हमने जो एग्जिस्टिंग वर्ड्स थे उनकी प्रोबेबिलिटीज कम कर दी, हमने वहां से प्रोबेबिलिटी मास एक्सट्रैक्ट किया और जो जीरोस वाले थे उनको प्रोबेबिलिटीज दे दी, ठीक है ना। सो इट टर्न्स आउट दैट इफ यू डू दिस एंड एस्पेशली फॉर एडवांस स्मूदिंग, सिंस देयर आर टन्स ऑफ जीरोस, तो जो आपके एक्चुअल वैल्यूज थी उनमें बहुत ड्रास्टिक फर्क आ जाता है, ठीक है, बिकॉज उन जीरोस को थोड़ी थोड़ी वैल्यूज देते देते जो एक्चुअल वैल्यूज थी उनको हमने बहुत चेंज कर दिया, बहुत कम कर दिया, ठीक है ना। सो दैट इज व्हाई दिस इज नॉट ए गुड आइडिया, और आई विल शो यू द स्लाइड्स, नंबर्स कुछ दिए। ओके, लेट्स So this corpus you already saw before, वो raw absolute counts थे, ठीक है ना। Of course Berkeley restaurant का corpus था, उसमें restaurants और food और इस तरह का stuff का context था। So if I remember उसमें इस तरह का एक bigram था, I want for example, वो let's say 827 times पहले आ रहा था, but now you have added one more, it would now become 828. बट ऑफकोर्स इसमें कुछ ऐसे बायोग्राम्स थे जो जीरो थे पहले, वो अब वन हो गए, ठीक है ना। बाय द वे इस तरह का जब आप बायोग्राम का टेबल बनाया हुआ है, ये जो कॉलम्स हैं आपके पास, सॉरी जो रोज हैं, लेफ्ट पे जो वर्ड्स लिखे हुए रोज हैं और टॉप पे जो कॉलम्स हैं वो भी वर्ड्स हैं, दिस जो कॉलम पे जो रोज में वर्ड्स हैं, दोज प्रीसीड दोज वर्ड्स इन द कॉलम्स, ठीक है ना। बायोग्राम इस तरह बन रहा है, ठीक है। So if you sum up all the columns and just get one column, ठीक है, so you will have the unigram count for each of those words. Similarly, if you also sum up that column also, तो ये total आपका n होगा। n क्या है हमारे पास? n is the total number of tokens in the corpus, ठीक है ना। And you can do it both ways. अब ये यूं करके है ना, लेट से मैंने इसको ये कोलैप्स किया और एक कॉलम आ गया, दिस वुड बी द सेम एज इफ आई कोलैप्स दिस एंड आई गेट वन रो, दिस वन रो वैल्यूज वुड बी द सेम एज दिस वन कॉलम वैल्यूज, क्यों, बिकॉज वो भी यूनिग्राम के काउंट्स हैं, ये भी यूनिग्राम के काउंट्स हैं, एंड ऑफकोर्स उस रो को भी सारा सम कर दें वो भी एन देगा, इस कॉलम को भी सारा सम कर दें वो भी एन देगा, या पूरे 2D जो आपके पास काउंट्स हैं सारों को सम कर दें तो वो एन है, समथिंग लाइक द कंटिजेंसी टेबल that you can think of between two distinct variables, ठीक है ना। इसमें भी जो इधर वेरिएबल है दिस इज द प्रीसीडिंग वर्ड, उधर वेरिएबल है दिस इज द फॉलोइंग वर्ड,
ठीक है, इज दिस क्लियर? So now we have Laplace smoothed the bigram. So you have the probabilities listed here. So zero probability aapko nazar nahi aa rahi. And also I think in this figure you are seeing both figures. Jo original probabilities hai aur nayi probability dono aapko nazar aa rahi hai. Theek hai? Now one way to understand what is the impact that is occurring because of Laplace smoothing or advanced smoothing is to compute the reconstituted counts. So you can do this so reconstituted count, theek hai? So so let's say reconstituted count mein c prime kehta hu. Yeah, let me first so humne advanced smoothing kis tarah nikala tha. You had a count of bigram, theek hai, wi minus 1 wi plus 1, theek hai, divided by of course ye main parenthesis nahi dal raha, I hope you understand, wi minus 1 plus v. V हमने पहले एम भी कहा था इसको, वोकैबुलरी साइज, ठीक है. तो ये हमारे पास नई प्रोबेबिलिटी एस्टिमेट है. सो लेट मी कॉल दिस, लेट्स से पी, ठीक है ना, राइट. सो दिस इज द प्रोबेबिलिटी पी, ठीक है. एंड सो इफ आई वांट टू कंप्यूट द न्यू रिकॉन्स्टिट्यूटेड काउंट ऑफ द bigram w i minus 1 w i, so what would I do? I will have p, right, and I will multiply this with so p hamare paas kya tha, wo the count plus 1 divided by that, so and then you have to multiply this with the actual number of times that those bigrams, I mean the context occurs, theek hai. So you have to multiply this with c w I minus 1, theek hai, jo original aapke paas tha, originally is context mein kitna wo aa raha tha. For example jab humne put name given my, theek hai na, likhna my context hai aur name aapke paas wo hai. Of course you have modified this probability, but let's say ke aapke original count wahi rehta hai to aapke naya count kya ban raha hai, so you can estimate that count using this. So this is called a reconstituted count for this, and you will notice that since p has been reduced for words, this count also has would reduce significantly. Aur ye phir is table mein aapko show kiya hua inhone. So if you look at this slide, upar wale part pe, so jo upar wala jo table hai usme aapko original counts diye hue aur niche reconstituted count after advanced smoothing. So you notice that ke kuch words jo hain unko drastically unke counts kam ho gaye, theek hai. And why did this occur? I mentioned this previously ke because both sare zeros hain, un zeros ko bharne ke liye यहां से हमने प्रोबेबिलिटी निकाल के उनको दी, तो उनमें फिर प्रोबेबिलिटी ड्रास्टिकली कम होगी. सो इज दिस पॉइंट क्लियर? Okay, so I am assuming this is clear. So again to repeat, advanced smoothing humne ki, the primary goal was to avoid zeros
एंड ऑफ कोर्स दिस अप्रोच एज आई सेड इज बेस्ड ऑन लैप्लासियन प्रायर, ठीक है, उसकी थ्योरी हमने नहीं पढ़ी बट फॉर्मूला हमारे पास था, उस फॉर्मूला की हमने एक इंटरप्रिटेशन, इजी इंटरप्रिटेशन ये क्या है कि हर एक इवेंट की एक एडिशनल इवेंट डाल दिया हमने, ठीक है, बट द प्रॉब्लम विद एनएलपी एंड लैंग्वेज मॉडलिंग इज देयर सो मेनी जीरोस, वेरी वेरी स्मॉल फ्रैक्शन आर नॉन जीरो, द रेस्ट आर जीरोस, उन सारे जीरोस को आप वन वन देने के लिए आपको बाकियों से आपने वंस निकाले, तो वो इतने ज्यादा वंस निकल जाते हैं कि उनकी वैल्यूज भी खराब हो जाती है. सो दिस इज द कह लें कि समरी ऑफ द इशू दैट अराइजेस फॉर यूजिंग एडवांस स्मूथिंग फॉर लैंग्वेज मॉडलिंग. ओके आई थिंक इसमें रॉ अकाउंट्स ओरिजिनल और दूसरे दिए हुए हैं, आई थिंक प्रीवियस स्लाइड में प्रोबेबिलिटीज थी, ठीक है, सो यू विल नोटिस दैट देयर इज सिग्निफिकेंट ड्रॉप इन द काउंट्स ऑफ सम मोस्ट वर्ड्स दैट अकर वेरी फ्रीक्वेंटली, बिकॉज़ उनमें से प्रोबेबिलिटी मास एक्सट्रैक्ट करके जीरोज को दे दिए. So advanced smoothing is thus a blunt instrument, especially when applied to language modeling. It is still used for other NLP tasks, for example, for text classification, which we'll see, I think, next week, starting next week. But for language modeling, it is not recommended. Okay, so now the rest of this is we are going to discuss some additional techniques, and there are a number of techniques here to make these estimates better. ठीक है, so there are a number of ways that you can make the estimates even better, and most of these techniques are empirical, although they do have theoretical intuitions and but their results have been primarily been validated through empirical analysis. ठीक है, so जो advanced smoothing for example था, और उसकी slide variation जो भी हम देखेंगे ad case smoothing, वो तो थोड़ा सा theoretical है, but some of the other techniques that we'll see, pure theory, प्योर मैथ, प्योर स्टैटिस्टिक्स, उस पर बिल्ड करना मुश्किल होता है. देर इज ऑलवेज सम एलिमेंट ऑफ एम्पिरिकल एक्सपेरिमेंटल एनालिसिस इन्वॉल्वड इन इट. ठीक है, सो हाउ कैन वी एस्टिमेट इम्प्रूव एस्टिमेट्स. वन इज वॉट इज नोन एज इंटरपोलेशन. ठीक है, सो यू कैन इंटरपोलेट. सो फॉर एग्जाम्पल, let's say I want to find the probability of the bigram wi minus 1 given wi. ठीक है, तो इसकी मैंने probability निकालनी है, estimate निकालनी है. तो one way is you okay, let me write it down first. See, इसका formula क्या था हमारे पास, wi minus divided by c, क्या था हमारे पास, w i minus 1 plus lambda probability of p w i. so what is this, जो first part है ये वही हमारे पास maximum likelihood estimate है for the bigram, but उसमें हमने एक add कर दिया है a weighted value, weighted estimate for the unigram. Wi की हम probability निकाल रहे हैं, given wi minus 1, right? तो bigram
पहले लिखा है, फिर वेटेड वेइंग फैक्टर है, ऑफ कोर्स दिस वेइंग फैक्टर इज ऑलवेज ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो मल्टीप्लाइड बाय द एस्टिमेट फॉर डब्ल्यू आई, एंड ऑफ कोर्स ये एस्टिमेट क्या होगा, पी डब्ल्यू आई जो है सिंपली काउंट ऑफ डब्ल्यू आई डिवाइड बाय एन, राइट। सो लेट्स से फर्स्ट टर्म आपकी जीरो होती है तो दूसरे टर्म को वैल्यू दे देगा, फर्स्ट टर्म को कोई वैल्यू है ऑफ कोर्स फिर भी दूसरे टर्म की वैल्यू ऐड हो रही होगी इसमें। सो दिस इज ए वे ऑफ यू कैन से स्मूदिंग, बट इन दिस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट वी कॉल इट इंटरपोलेटेड एस्टिमेट्स, ठीक है। एंड दिस कैन बी एक्सटेंडेड, लेट्स से ट्राइग्राम के लिए निकालना है तो आप बाइग्राम का एस्टिमेट करेंगे प्लस सम लैम्डा वन फॉर बाइग्राम प्लस लैम्डा टू प्लस यूनिग्राम, ठीक है। सो इन अदर वर्ड्स, सो लेट्स से आपके पास ट्राइग्राम है तो दिस वुड बी ट्राइग्राम एम एल ई प्लस लैम्डा लैम्डा वन बाइग्राम एम एल ई प्लस लैम्डा टू, इसलिए मल्टीप्लाई हो रहा है, यूनिग्राम एम एल ई, ठीक है। सो यू कैन एक्सटेंड दिस एज लॉन्ग एज यू डिजायर, बट इसमें एक क्वेश्चन आता है कि ये लैम्डा क्या चीज है, राइट, एंड हाउ डू यू गेट दिस लैम्डा। सो लैम्डा इज ए हाइपर पैरामीटर यू कैन से, एंड दिस हाइपर पैरामीटर हैज टू बी डिटरमिन्ड यूजिंग ए होल्ड आउट डेटा सेट, होल्ड आउट कॉर्पस, और यू कैन से वैलिडेशन कॉर्पस। So in machine learning, you have a training set, you have a test set, and within the training set, sometimes you also retain some part, holdout, or validation for fixing the hyperparameters of the model. ठीक है? So the process क्या होगा? So आपने language model, so you now have three data sets. Let's say you have the training. You have the validation and you have the test, ठीक है। So what do? You learn on training and evaluate on validation with different values of lambda, ठीक है। तो ये आप iteratively मल्टीपल वैल्यूज ऑफ लैम्डा के लिए आप करेंगे अंटिल यू फाउंड द लैम्डा फॉर विच दिस लैंग्वेज मॉडल परफॉर्म द बेस्ट ऑन द वैलिडेशन सेट। अब परफॉर्मेंस किस तरह करनी है वही एक्सट्रिंसिक इंट्रिंसिक वाली कहानी चलेगी। इंट्रिंसिक करनी है तो परप्लेक्सिटी निकालेंगे आप ऑन द वैलिडेशन सेट, ठीक है। जिस लैम्डा कॉम्बिनेशन से परप्लेक्सिटी सबसे थोड़ी आ रही है, so those are the lambdas that we fix, we select, and then we use that language model with those lambdas on the test set in future, theek hai, is this point clear? Yes sir, theek hai. So this was interpolation. You can also simply do what is known as back off, ठीक है। So back off में ये होता है कि it's just like an if then condition, ठीक है। खैर ठीक है, वो आगे भी देख लेंगे, ठीक है। So if then condition, so if trigram for example zero, then use bigram, meaning that you back off to the previous order event, okay. Similarly, if bigram is zero,
यूज यूनिग्राम, ठीक है? सो दिस इज सिंपल बैक ऑफ. सो लेट्स से मेरे पास जो था प्रोबेबिलिटी ऑफ नेम गिवन माय, ठीक है? सो माय सॉरी गिवन नहीं, ये वाला नहीं, उल्टा कर देते हैं. माय ओप्स माय नेम. सो दिस इज द फ्रेज नेम माय, ठीक है ना? सो ऑब्वियसली ये कॉमन नहीं होगा करेक्ट राइटिंग्स में. तो लेट्स से ये जीरो आ रहा है. सो यू एस्टिमेट दिस सिंपली बाय, यू अप्रोक्सीमेट दिस विद सिंपली यूजिंग माय. सो दिस इज बायग्राम को आप फॉल बैक कर लें, बैक ऑफ कर लें टू यूनिग्राम. ठीक है, so this is another approach that is used in practice. Any questions here? Okay, then we have what is known as add k smoothing. ठीक है, so this is very similar to add one smoothing and this does have some theoretical basis. तो इसमें simply हम ये करते हैं कि c w i minus one w i plus k, of course ये parenthesis है इधर, divided by c w i minus one plus k into m. ठीक है, अब k जरूरी नहीं है कि वन है, बट गिवन आवर प्रीवियस अंडरस्टैंडिंग तो k की वैल्यू वैसे क्या रखनी चाहिए हमको फॉर लैंग्वेज मॉडलिंग? शुड इट बी लार्ज और शुड इट बी स्मॉल? सर जितनी लार्ज वैल्यू होगी तो बाकी जो हमारे पास वर्ड्स हैं उनकी प्रॉब्लम. जितनी लार्ज वैल्यू होगी हमारे पास क्या होगा जो बाकी वर्ड्स हैं? आई थिंक आई लॉस्ट योर वॉइस. तो इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, रिटोरिकल क्वेश्चन या स्मॉल क्वेश्चन. आप बेशक चैट में भी क्विक एक दो कुछ लोग रेस्पॉन्ड कर सकते हैं, सो दैट आई गेट योर फीडबैक. कैन यू हेयर मी? या कोई नेटवर्क का इशू है? सर आई थिंक उनके माइक का इशू है, वी कैन हियर यू. ठीक है. All right. So in general, k can be greater than one, ठीक है? But in our context, assuming what we understood with advanced smoothing, we would prefer k which is less than one, ठीक है ना? So that we have lesser impact on those events that already occur. As a result of those events that do not occur, because this approach basically moves your probability values from the existing probabilities to those that do not occur. And as we saw in language modeling, there are tons of zeros. ठीक है, तो उन zeros को खत्म करने से आपकी दूसरों की values काफी खराब होती है. तो इस तरह आप छोटा कर सकते हैं impact on those values. ठीक है, so let's say you can choose k is equal to let's say 0.2 for example. ठीक है,
इसी की एक और वेरिएशन है विच इज ऑल्सो कॉल्ड, एक्चुअली इसी की वेरिएशन है. यू कैन अज्यूम ए प्रोबेबिलिटी एंड सो फॉर एग्जांपल यू कैन अज्यूम ए यूनिग्राम प्रोबेबिलिटी एज द प्रायर. तो बेसिकली फिर वो फॉर्मूला जो बन जाएगा वो ये होगा डब्ल्यू आई माइनस वन डब्ल्यू आई प्लस सम लेट्स से कांस्टेंट एम इनटू या कम कांस्टेंट इनटू डब्ल्यू पी इनटू डब्ल्यू आई. मतलब जो यूनिग्राम का जो प्रोबेबिलिटी है उसकी कोई स्मॉल मास आप दे दें और फिर ऑफ कोर्स नॉर्मलाइज आपने करना है सी डब्ल्यू आई माइनस वन प्लस एम. ठीक है, एम ऑफ कोर्स हेयर अगेन कैन बी एनी वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो एंड दिस ऑफ कोर्स कैन बी ए वैल्यू ग्रेटर देन वन टू थ्री बिकॉज पी जो है वो प्रोबेबिलिटी है. ठीक है, तो इसकी एक्चुअली बोथ फॉर्मूलाज आर इक्विवेलेंट, सिर्फ इसकी इंटरप्रिटेशन थोड़ी सी डिफरेंट है. आप एक्सप्लिसिटली पी स्पेसिफाई कर रहे हैं, पी डब्ल्यू आई विच इज अ प्रायर और द यूनिग्राम प्रोबेबिलिटी, उसको एक एम से कुछ उसका पोर्शन आप उसको दे रहे हैं. ठीक है, बट फॉर सम वैल्यूज ऑफ एम एंड पी दिस वुड बी इक्वल टू सम वैल्यू ऑफ के, जो हमने पिछला फॉर्मूला बताया था एड के स्मूथिंग, तो इक्विवेलेंट होंगे. ओके, सो नाउ लेट मी जस्ट गो टू स्लाइड्स क्विकली. सो the interpolation that we studied was linear interpolation because you had a linear combination of higher order n grams with lower order n grams. ठीक है, so we already talked about how to set the lambdas. You usually need a holdout set and estimate those lambdas from the holdout set. इसके ऊपर भी अभी मैं आता हूँ, जस्ट गिव मी अ सेकंड. सो इफ यू टॉक अबाउट वेब स्केल एन ग्राम, सो वेब स्केल का मतलब ये है कि यू आर टॉकिंग अबाउट द एंटायर वेब एंड ऑफ कोर्स द एंटायर वेब हैज अ लॉट ऑफ वैरायटी, लैंग्वेजेस की वैरायटी है, स्पेलिंग्स की, एरर्स की, इश्यूज की वैरायटी है, द नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट टाइप्स बिकम इमेंस. सो फॉर एग्जांपल जो हमने कपल ऑफ लेक्चर्स बैक देखा था कि गूगल एनग्राम जो है विच इज कंप्यूटेड ओवर बुक्स दैट हैज 13 मिलियन टाइप्स. सो इफ यू कंसिडर द एंटायर वेब दैट माइट बी इवन बिगर देन दैट. सो वेब ग्राम स्केल में, सो एंड इफ यू आर टॉकिंग अबाउट सिंपल एन ग्राम लैंग्वेज मॉडलिंग, तो आपको बेतहाशा पैरामीटर सेव करने पड़ेंगे, मिलियंस एंड बिलियंस ऑफ पैरामीटर्स. सो ऑफकोर्स दैट इज ह्यूज. तो उसमें वेरियस लोगों ने तरीके इस्तेमाल किए हुए हैं. ठीक है, वन अप्रोच इज प्रूनिंग. सो प्रूनिंग में ये होता है कि इफ यू ओनली स्टोर दोज एन ग्राम दैट हैव अ काउंट ग्रेटर देन सम मिनिमम वैल्यू, लेट्स से पांच दफा कोई एन ग्राम आ रहा है तो फिर वो आप सेव करते हैं, अदरवाइज वो सेव ही नहीं करते आप. तो इस तरह आपके काफी एन ग्राम्स खत्म हो जाते हैं. ठीक है, सो अनदर अप्रोच इज के आप लेट्स से बायोग्राम अवेलेबल है किसी का, लेट्स से माई नेम का बायोग्राम का काउंट है विच इज नॉन जीरो. ठीक है, फिर आप इनके जो कॉरेस्पॉन्डिंग यूनिग्राम्स हैं माई और नेम वो आप सेव नहीं करेंगे बिकॉज वी आर अज्यूमिंग के हायर ऑर्डर की इंफॉर्मेशन आपके पास है तो लोअर ऑर्डर इज बींग यूज टू गेट द हायर ऑर्डर, सो इंफॉर्मेशन लॉस कम है आपका, तो लोअर ऑर्डर आप ड्रॉप कर देते हैं, सेव नहीं करते. एंड देन यू कैन हैव मोर सोफिस्टिकेटेड वे ऑफ प्रूनिंग. सो एंट्रोपी इज ऑफ कोर्स ए मेजर इंफॉर्मेशन, यूजिंग दिस मेजर एंड सम वे ऑफ काइंड ऑफ मेजरिंग दिस
in terms of application, you can prune values for your purposes. And then, of course, you can have various data structures to maintain efficiency. So tree is basically a tree structure. So tree structure mein lookup kar sakte hain, hash use kar sakte hain, indexing kar sakte hain, compression use kar sakte hain, Huffman coding, for example. So these are some of the techniques that people have used and still use to make computations efficient, both from a space perspective as well as time perspective for language modeling, n-gram language modeling. ठीक है. So Google actually proposed this very simple smoothing, which is called a stupid backoff. ठीक है. So stupid backoff में essentially ये होता है कि let's say कोई आपके पास बाइग्राम अवेलेबल नहीं है, तो आप सिंपली जो प्रीवियस स्केल का है विद कॉन्स्टेंट, कांस्टेंट आप मेजर करने की जरूरत भी नहीं है आपको, उन्होंने खुद ही कांस्टेंट दे दिया एक दफा, कांस्टेंट 0.4 फॉर एग्जांपल. ठीक है, जस्ट टेक द लेट्स से बाइग्राम अवेलेबल नहीं है तो जस्ट यूज द यूनिग्राम मल्टीप्लाई विद 0.4. ठीक है, सो इफ ट्राइग्राम अवेलेबल नहीं है और बाइग्राम अवेलेबल है तो उसको 0.4 से मल्टीप्लाई करके वही यूज कर लें. बाय द वे ये 0.4 क्यों है, थोड़ा क्यों किया है इन्होंने? Anyone can give me a quick answer? Very obvious. Hai. So obviously, आपके पास जब आप higher order grams हैं, उनके count तो कम ही होंगे. So lower order grams से आप higher order estimate करना चाह रहे हैं, तो उसको आप कम करेंगे पहले. ठीक है ना? Otherwise, you will be overestimating those probabilities. Sure, let's see. So we still have time, so let's go back. So any questions so far? Okay, so we talked about interpolation, we talked about backoff, we talked about ad k smoothing and its variant, we talked about stupid backoff, we talked about some efficiency things that you can do. All of them do lead to some information loss, but that information loss in general would help us improve space and time efficiency. Theek hai. Now finally, there's another way, which is a generic way, and which is used in other settings in NLP as well, which is known as the unknown token. Oftentimes, इसको UNK हम कर लेते हैं या इस तरह दे देते हैं UNK. ठीक है. So even if you have a large corpus, even if you have a large corpus for training, they might appear some tokens in the test that are not in the training. ठीक है ना. सो लेट से आपने एक वोकैबुलरी बना ली, लेट से वोकैबुलरी एक बनाई आपने ए बी सी की. ठीक है, बट आपके पास एक टेस्ट सेट आया, उसमें ए बी सी ए बी और फिर लेट से डी भी आ रहा है. ठीक है ना, सो डी वाज नॉट इन योर वोकैबुलरी, सो दिस डी, सो डी इज अननोन or it's not available in the vocabulary. So how do you handle this? So you can handle this for language modeling as we are doing right now, and we can handle it for other applications in NLP as we'll see later on. So tarika ek hi hai. Theek hai? So in general, isme ye hota hai ke jaise maine upar example di ke v the vocabulary training set se maine nikali, wo let's say a hai, b hai aur c hai. So this was the vocabulary that I obtained from the training set. Usme main ye karunga ki kuch main tokens intentionally hide kar dunga, kuch types main intentionally hide kar dunga. So in other words, I actually take this vocabulary a b and unknown. So c ko maine hide kar diya,
तो जहां भी सी आएगा उसको हम अननोन की तरह एस्टिमेट कर लेंगे, ठीक है ना। एंड यूजली ये, अभी तो मैंने बहुत सिंपल एग्जांपल दिए, यूजली ये हम वो वाले टोकन्स लेंगे जो लेस फ्रीक्वेंटली आ रहे हैं, उनमें से कुछ टोकन्स हम हाइड कर लेंगे और उन सारों को अननोन कह देंगे। वेरी वेरी रेयर जो टोकन्स हैं, ठीक है, उनको हम अननोन कह देंगे। अब हम पूरी लैंग्वेज मॉडल उसी तरह ही बनाएंगे। अब लैंग्वेज मॉडल में मेरे पास सब कुछ हो सकता है, अननोन गिवन लेट्स से ए ये आ सकता है, सब कुछ हम एस्टिमेट करेंगे यूजिंग अननोन एज ए टोकन और एज ए वर्ड। सो लेट्स से जब टेस्ट सेट पे जब जाते हैं हम, टेस्ट सेट पे जब भी कोई ऐसा वर्ड आता है जो वोकैबुलरी में नहीं है, वी अज्यूम इट इज अननोन और उससे हम निकाल लेते हैं। तो इस तरह अनसीन वर्ड्स यूनिफॉर्मली हैंडल हो जाते हैं। दैट अनसीन कुड बी डी, दैट अनसीन कुड बी जेड, दैट अनसीन कुड बी एफ, इट कुड बी एनी ऑफ दोज, उन सारों को हम अननोन से एस्टिमेट कर लेते हैं। सर लेकिन इसमें जो हम कर रहे हैं लाइक वी एक्चुअली हैव सम वर्ड्स इन द ट्रेनिंग सेट जिसको हम अननोन कर रहे हैं। सो दिस इज द क्वेश्चन स्टिल इज के हमारे पास अननोन टेस्ट में आता है जो कि पहले देखा, जो पहले हमारे ट्रेनिंग में नहीं था, तो हाउ डज इट अकाउंट फॉर दैट, क्योंकि अननोन हमने ट्रेनिंग सेट के कुछ वर्ड्स को कर दिए, क्योंकि वो फिर अननोन जो वर्ड है वो ट्रेनिंग सेट के उन वर्ड्स पे होगा ना ट्रेन, तो वो अननोन जो एक दूसरा वर्ड आता है जैसे फॉर एग्जांपल डी इन दिस केस, हाउ डू वी अकाउंट फॉर दैट, द मॉडल हैज स्टिल लर्नड कि सी या कोई और रेयर वर्ड है। हां नहीं, वो तो इसी का एस्टिमेट है ना, इट्स नॉट लाइक द करेक्ट वे, बट दिस इज ए वे इन व्हिच यू कैन एस्टिमेट द प्रोबेबिलिटी ऑफ एनी अदर अननोन दैट अपीयर्स इन द टेस्ट सेट by let's say intentionally hiding some in the training set and giving them unknowns. Sir, lekin ye to fir training set ke unknowns pe nahi, wo features uske learn kiye honge as compared to ke test set mein to naye feature wala unknown aayega. Nahi, jaise maine abhi jo example diye na, isme maine let's say sirf c ko unknown kiya, theek hai na, training mein c tha, ठीक है ना, उसको मैंने अननोन कर दिया बिकॉज आई वांटेड टू एस्टिमेट द प्रोबेबिलिटी ऑफ अननोन। अब जब टेस्ट सेट में लेट्स से सी आया तो वो सी अननोन ही होगा, उसको अननोन से ही निकालेंगे, बट टेस्ट सेट में लेट्स से डी आया तो उसको भी अननोन से निकालेंगे, उसमें जी आया उसको भी अननोन से निकालेंगे, उसमें लेट्स से ई आया उसको भी अननोन से ही निकालेंगे। सो डू यू अंडरस्टैंड दिस? सो इन अदर वर्ड्स, यस, जो टेस्ट सेट में हम सी जेड सारों की एक ही वैल्यू दे रहे होंगे, वो अननोन वाली। ठीक है ना, समझ आ गई ना? सो ऑब्वियसली इट्स एन अप्रोक्सीमेशन, इट्स एन एस्टिमेशन, इट्स नॉट एग्जैक्ट, बट इट्स अ वे ऑफ हैंडलिंग जीरोस इन द टेस्ट सेट, अ वे ऑफ हैंडलिंग अनसीन वर्ड्स इन द टेस्ट सेट। बट थोड़ा सा आपको जजमेंट करनी पड़ेगी कि ट्रेनिंग सेट में कौन से अपने वर्ड्स को अननोन करना है। तो यूजली वो वाले वर्ड्स होते हैं जो लेस फ्रीक्वेंट होते हैं, रेयर होते हैं, उनको आप अननोन कह देते हैं और फिर उससे सारी एस्टिमेशन करते हैं। फिर जब कभी भी कोई वर्ड टेस्ट सेट में आता है जो पहले नहीं देखा हुआ, उसको आप अननोन से आप एस्टिमेट कर लेते हैं। ठीक है, सो एनी अदर क्वेश्चन? So we are running out of time, so I'll stop here. Yes. So any questions? So as we decided in the previous lectures, we will have a quiz on Monday, inshallah, covering whatever we had from the previous three lectures. ठीक है, तो ये नहीं previous three lectures ही बनते हैं या two lectures बनते हैं, sorry. तो ये वाला lecture है और previous lecture है. ठीक है, we had a quiz on Monday. So language modeling n-gram, this is chapter I think 4 in your textbook. तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं. I think it's chapter 3 said nay jo version hai on the website which was published 2020, chapter 3.
वहाँ से आप पढ़ें एंड ऑफ कोर्स वी हैव द स्लाइड्स एंड द डिस्कशन इन क्लास. Any other question? Sir? Hello? जी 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 सर, मुझे पूछना था discussions के लिए हम अभी भी Piazza ही use कर रहे हैं? अगर कोई question या कोई query हो तो हम Piazza पे post कर सकते हैं, right? जी कर सकते हैं. आपने register हुए में Piazza पे? जी जी जी, मेरे को काफी inactive चल रहा था इसलिए. हाँ, वो कम ही लोग यूज कर रहे हैं. आप कर सकते हैं. TS would be able to respond. I think I did not register. Yeah, मैं register automatically होता. मैंने ही शेयर बनाया था. तो let's see. तो we can respond. आप Piazza पे करें and we will be able to respond. Okay, thank you. ठीक है.